तो ये है कच्चे चिकन की दम बिरयानी, ईज़ी तरीके से चलिए बनाते हैं। सबसे पहले कांदे को फ्राई करके ले लिया। यहाँ पे बासमती राइस है, कांदा लाल हो गया, अदरक लहसुन ऐड किया है चिकन के अंदर, धनिया की बुक्की, हल्दी की बुक्की, मिर्ची की बुक्की, नमक ऐड कर दिया, साथ ही साथ कोतमीर, पुदीना और टमाटर काट के ऐड कर दिए हैं। और ये ब्रिस्ता जो मैंने सबसे पहले फ्राई किया था वो ऐड कर दिया है। उसके साथ मैंने इसके अंदर दही ऐड कर दी है। दही को ऐड करने के बाद उसको अच्छे से मिला लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे गरम मसाले को भून लिया है और गरम मसाले को पीस के मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। गरम मसाले के अंदर था जायफल और जावित्री, खड़े गरम मसाले में काली मिरी, लौंग,